नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों मैं हूं संतोष कुमार और आज बात करें दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप के बारे में। दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप बच्चे के लिए एक कफ सिरप है। और दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप का उपयोग किस बीमारी में किया जाता है, और दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप का डोज क्या है, प्राइस क्या है, और टेडिकॉप एलेक्स सिरप का दोस्तों साइड इफेक्ट क्या है, आपको सारी जानकारी दोस्तों हम इसी वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप का फुल रिव्यू करने से पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसे ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी आप सबसे पहले देख सके। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप का फुल रिव्यू। दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप मैग्नेट मैनकाइंड फार्मा की एक बेस्ट प्रोडक्ट है। और दोस्तों ये जो ऊपर में मैनकाइंड फार्मा की मार्का देख रहे हैं टेडिकॉप एलेक्स सिरप की दोस्तों ओरिजिनल की पहचान है, ये ऊपर में मार्का है। दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप की अगर प्राइस की बात करें तो इस सिरप की प्राइस है 61 रुपये 22 पैसा, जो आपको अमूमन किसी भी मेडिकल में आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप 60 ml के बोतल में आती है। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं टेडिकॉप एलेक्स सिरप दोस्तों किस किस बीमारी में काम आती है। दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप का उपयोग बच्चे के लिए किया जाता है। अगर आपके बच्चे को खांसी है तो उस स्थिति में दोस्तों स्टेबल सिरप का उपयोग काफी एक्सीलेंट देखने को मिलती है। खांसी के साथ साथ अगर बच्चे को एलर्जी, नाक बहना, पित्ती, अगर आपके बच्चे को शरीर पर लाल चकत्ता है तो उस स्थिति में भी दोस्तों इस सिरप का उपयोग काफी किया जाता है। इसके साथ ही कफ, मतली या उल्टी, उस स्थिति में भी दोस्तों मतली या उल्टी की स्थिति में भी इस सिरप का उपयोग दोस्तों काफी किया जाता है। इसके साथ ही दोस्तों छींकना, अगर आपका बच्चा बार बार छींक रहा है या आंखों में सूजन है या जलन है, उस स्थिति में भी दोस्तों इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं और रिजल्ट दोस्तों काफी एक्सीलेंट देखने को मिलती है। दोस्तों इसके साथ ही टेडिकॉप एलेक्स सिरप का उपयोग अगर आपका बच्चा बहुत रो रहा है तो यह दवाई अक्सर सोने की सहायता के रूप में भी इस दवाई का उपयोग किया जाता है। यह सिरप देने के बाद आपका बच्चा दोस्तों आराम से सो जाएगा और रोना बंद हो जाएगा। दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप में अगर कंपोजिशन की बात करें तो टेडिकॉप एलेक्स सिरप में दोस्तों कंपोजिशन है फॉलकोडिन 1.5 mg और प्रोमेथाजिन दोस्तों 1.5 mg। दोस्तों इस दोनों कंपोजिशन का काम क्या हम अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे चुका है, आप वहां भी देख सकते हैं। दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप शेड्यूल एस ड्रग्स में आती है और यह डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर दोस्तों इस सिरप को नहीं खरीदें। चलिए दोस्तों आज और बात करते हैं, आगे बात करते हैं दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप का साइड इफेक्ट क्या है। दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप का साइड इफेक्ट ऊँघना, मुंह सूंघना, सूखना, बेचैनी, सिर दर्द आदि दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप की साइड इफेक्ट। दोस्तों टेडिकॉप एलेक्स सिरप की अगर डोज की बात करें तो यह 2 साल के ऊपर के बच्चे को दोस्तों आप आसानी से दे सकते हैं। 2 साल के ऊपर के बच्चे को दोस्तों 5 ml सुबह शाम और जरूरी पड़ने पे दोस्तों 5 ml 3 टाइम भी दे सकते हैं। दोस्तों मैं भी अपने पेशेंटों पे टेडिकॉप एलेक्स सिरप का उपयोग काफी करता हूँ और रिजल्ट दोस्तों एक्सीलेंट देखने को मिलती है। दोस्तों यह ज्यादातर टेडिकॉप एलेक्स सिरप का उपयोग दोस्तों अगर आपके बच्चे को खांसी है या आपका बच्चा दोस्तों किसी भी प्रकार का एलर्जी है, छींकना या शरीर पे पित्ती, उस स्थिति में भी दोस्तों उपयोग काफी किया जाता है। इसके साथ ही दोस्तों अगर आपका बच्चा बहुत रो रहा है तो उस स्थिति में भी दोस्तों चुप या देने के बाद आपका बच्चा चुप हो जाएगा और आपका बच्चा सो जाएगा। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए।